अस्सलाम वालेकुम और नमस्कार मैं जिया हूँ और मौजूद हूँ अपने चैनल जर्नी विद जिया पर आज के इस वीडियो में हम अपने उन तमाम देखने वालों से मुखातिब हैं जो नर्सिंग के पेशे से वाबस्ता हैं और वो अपने देशों में भी ये काम कर रहे हैं या वो ये तालीम हासिल करके आगे फ्यूचर में इस प्रोफेशन को अपनाना चाहते हैं तो बात यह है कि जर्मनी और दूसरे तमाम यूरोपियन कंट्रीज में भी नर्सेस की बहुत ज़्यादा डिमांड है हम इस पर पहले भी कई दफ़ा बात कर चुके हैं और इस वीडियो में भी हम इस पर तफसीली बात करने वाले हैं कि क्या तरीके कार है किस तरह से अप्लाई किया जाए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है नर्सिस की डिमांड है तो उसके लिए आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए तम, तमाम तफसलत इस वीडियो में हम आप तक पहुंचाने वाले हैं रहिए है हमारे साथ तो जैसा कि हमें अपने इंटरव्यू में आपको बताया कि जर्मनी में नर्सिस की बहुत ज्यादा शॉर्टेज है यहाँ बीमार और बूढ़े और जयीफ लोगों के लिए नर्सिस की बहुत ज्यादा जरूरत है क्योंकि यहाँ ओल्ड सेंटर्स हाउसेज भी होते हैं केयर गिवर प्रोग्राम्स इसीलिए बहुत ज्यादा बनाए जाते हैं और नर्सिस क्योंकि कम है लिहाजा साउथ एशियन कंट्रीज से खास तौर पर जैसे कि इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश नेपाल इन कंट्रीज से नर्सिस बहुत ज्यादा तादाद में हर साल जर्मनी आती हैं और वो मेल नर्स भी हो सकते हैं फीमेल नर्स भी हो सकते हैं और उसकी मेन वजह यही है कि यहाँ इस पेशे से वाबस्ता लोगों की बहुत कमी है इसलिए ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है कि जब किसी कंट्री में किसी खास स्किल किसी खास प्रोफेशन के लिए शॉर्टेज है तो वहाँ अप्लाई किया जाए इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि क्वालिफाइड नर्सेस तो अप्लाई कर ही सकते हैं मेल और फीमेल दोनों लेकिन यहाँ इसका ये एक और भी इंतजाम है जो कि जैसे कि के केयर गिवर प्रोग्राम्स के लिए दो जनवरी की दो 2025 जनवरी में जर्मनी ने अपना एक वीजा प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसके तहत वो नर्सिस को इनवाइट कर रहे हैं और इसमें यह है कि क्वालिफाइड नर्सिस के साथ साथ वो तमाम लोग जो ट्वेल्थ ग्रेड पास हों और आगे जाके इस प्रोफेशन को अपनाना चाहें तो वो हाउस बिल्डिंग यानी कि एक जिसको कहना चाहिए ट्रेनिंग दी जाती है यहाँ पर नर्सिस की उसके लिए वो खुद आकर यहाँ पर ट्रेनिंग लेकर फिर इस प्रोफेशन को इख्तियार कर सकते हैं तो ये है कि जो क्वालिफाइड लोग हैं जो इस प्रोफेशन में मौजूद हैं जो तीन से चार साल का इस पर अपनी तालीम मुकम्मल कर चुके हैं और अगर उनके पास एक से दो साल की वर्क एक्सपीरियंस भी है तो ये बहुत अच्छी बात है वो बड़ी आसानी से अप्लाई कर सकते हैं दूसरा क्या इसमें क्राइटेरिया है कि अगर आप जैसे मैंने पहले कहा कि आप इस पेशे को अब इख्तियार करना चाह रहे हैं और कंट्री में यहाँ पे जर्मनी में आने के बाद आप चाहते हैं कि आप नर्सिंग के प्रोफेशन को स्टार्ट करें तो आप यहाँ हाउस बिल्डिंग में आप अप अप्लाई करके एक ट्रेनिंग होती है ये एक तरह की ये इस ट्रेनिंग में आपका ट्वेल्थ ग्रेड होना बहुत जरूरी है ये ट्रेनिंग भी तीन से चार साल की होती है और इसमें सब कुछ सिखा दिया जाता है बिल्कुल क्वालिफाइड नर्स बना देते हैं वो और इस दौरान अच्छा ये पेड ट्रेनिंग होती है यानी ये जो प्रोग्राम है ये इसमें सैलरी भी थोड़ी बहुत जो है वो मिलती है इंटर्नशिप की तरह होती है ये समझिए और इसमें आपको आपकी एक्सपेंसेस के लिए आपको सैलरी भी मिलती है फिर उसके बाद जब आप पूरी अपनी तालीम कंप्लीट कर लेते हैं तो एज ए नर्स आप कहीं पे भी जॉब कर सकते हैं फिर आपको बीवन लेवल जो है उसकी बात करना होगा यानी अपने देश से आते वक्त आपको जर्मन जमान का इतना ज्यादा यहाँ पर सख्ती नहीं की जा रही क्योंकि वही बात है कि उन्हें बहुत ज्यादा बड़ी तादाद में नर्सेज की जरूरत है और उनकी सैलरी भी बहुत अच्छी और बहुत ज्यादा होती है नर्सेस की दूसरे कंट्रीज के मुकाबले में बहुत ज्यादा वेल पेड प्रोफेशन है ये और बहुत ज्यादा इसमें फ्लैक्सीबिलिटी है जॉब अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा हैं क्योंकि हॉस्पिटल्स मेडिकल सेंटर्स और केयर गिवर प्रोग्राम्स बेतहाशा हैं कंट्री में बीमार लोगों की ज़ीफ़ लोगों की और फिर जिस तरह से हर कंट्री का अलग एक रहन सहन होता है इनके यहाँ फैमिली सिस्टम कुछ इस किस्म का होता है कि बूढ़े और बीमार लोग अलहेदा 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 घरों में अपार्टमेंट्स में रह रहे होते हैं तो जब किसी कंट्री में किसी भी स्किल की किसी भी प्रोफेशन की वर्कर्स की शॉर्टेज होती है तो वहाँ जॉब अपॉर्चुनिटीज ऑटोमेटिकली बहुत ज़्यादा होती हैं जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ बहुत ज़्यादा शॉर्टेज है तो यहाँ जैसे जैसे वर्क एक्सपीरियंस बढ़ता है सैलरी बढ़ती जाती है वैसे स्टार्ट में जिस वक्त एक क्वालिफाइड नर्स यहाँ पर अपना काम शुरू करते हैं तो स्टार्ट में उनको तकरीबन ढाई हजार से बल्कि इससे भी कुछ ज्यादा का सम्ठाईस सौ से भी यूरो से शुरू होता है और वो तकरीबन साढ़े तीन हजार तक वो आसानी से कमा सकते हैं ये बिल्कुल स्टार्ट में ये अच्छी खासी वेल पेड यानी कि जॉब है और जैसे जैसे वर्क एक्सपीरियंस बढ़ता जाता है जैसे जैसे एक्सपीरियंस पांच साल का होगा तो उसके बाद जो सैलरी है उसमें शरत इजाफा होता चला जाता है ये तो हो गई क्वालिफाइड जो लोग हैं और अच्छा जो क्वालिफाइड नर्सिस हैं या जो हाउस बिल्डिंग के बाद बनेंगे अच्छा हाउस बिल्डिंग की क्या है सैलरी पे स्केल की उनका यह है कि वो ग्यारह सौ से स्टार्ट है और ग्यारह सौ से लेकर तेरह सौ तक की उनको जो है वो एक आप इसको सैलरी कह लें क्योंकि वो साथ में क्योंकि इंटर्नशिप है वो आपको ट्रेनिंग दे रहे हैं लेकिन साथ में आपको ये आपको एक सैलरी पैकेज भी दिया हुआ है ग्यारह से तेरह तक का तो ये बहुत काफी होता है जब आप यहाँ पे आते हैं तो उसी हिसाब से अकु, आपकी अकोमोडेशन भी होती है उसी हिसाब से फिर आपके वर्किंग आवर्स भी उसी तरह के होते हैं और आपके लिए दूसरी फैसिलिटीज भी मौजूद होती हैं एक उस कंट्री के हिसाब से यानी कि हेल्थ इंश्योरेंस वगैरह सब कुछ ऐसा होता है कि आपको अपने दूसरे जो इजाफी खर्चे हैं उसके लिए आपको कोई किसी परेशानी की जरूरत नहीं होती जब तीन चार साल का आपके पास एक्सपीरियंस हो जाता है चाहे आपने क्वालिफाइड नर्स के से शुरू किया या आपने बिल्डिंग करके इसी कंट्री में ट्रेनिंग लेकर शुरू किया आपके पास ब्लू कार्ड की अपॉर्चुनिटीज बढ़ जाती है तो जैसे कि हमने अभी इस वीडियो में भी बताया और पहले भी हम आपको अपने वीडियो में बताते रहे कि नर्सेस की शॉर्टेज की वजह से यहाँ आना इस वक्त इस प्रोफेशन के साथ बहुत ही आसान है अगर आप अपने काम में बहुत ही डेडिकेटेड हैं आपके पास आप क्वालिफाइड आपके पास इसकी पूरी एजुकेशन है तीन से चार साल की आपके पास एजुकेशन है आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है एक से दो साल का आपके पास कुछ भी नहीं आप बनना चाहते हैं डॉप करना चाहते हैं प्रोफेशन को तो आप ट्वेल्थ ग्रेट आपने किया हुआ है जो हमारे देशों से होता है और उसके बाद आप इसको आकर यहाँ पे ऑस बिल्डिंग की जो है उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं ये आप अप्लाई कर सकते हैं बड़ी आसानी से वो आपको अपने इस करियर की अपॉर्चुनिटी देंगे आप अपने ट्रेनिंग मुकम्मल करेंगे जिसमें आपको 1100 से लेकर 1300 तक का आपके पास सैलरी आपके पास आएगी आप अपने तमाम एक्सपेंसेस उससे कर सकेंगे और फिर इनके साथ ये होता है कि जब इस तरह के कोई जो भी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होते हैं तो हॉस्टल्स भी होते हैं और रिहाइश जो है वो बहुत आसान होती है उन्हीं यानी जहाँ पे आप सीख रहे होते हैं जहाँ ट्रेनिंग हो रही थी ऐसी जो भी ट्रेनिंग हो रही होती है तो वहां पर अकोमोडेशन जो है इतना बड़ी प्रॉब्लम नहीं होती और बहुत ही आसानी से मैनेज हो जाती है उनकी अपनी ही साइट्स होती हैं अपनी गवर्नमेंट की उनकी ये इंतज़ामिया ने आने वालों के लिए ये आसानी दी हुई होती है कि वो अकोमोडेशन बहुत ज्यादा सस्ती उनको प्राइसिस पे दस्तियाब होती है लिहाजा इसके लिए क्योंकि उनको वहीं रहना होता है वहीं ट्रेनिंग करनी होती है तो लिहाजा रहने का रिहाइश का मसला भी बहुत ही आसानी से हल हो जाता है फिर 1100 से लेकर 1300 की जो यूरो की जो रकम है वो बहुत काफी होती है एक दफा ट्रेनिंग मुकम्मल हो जाने के बाद आप क्वालिफाइड नर्स हो जाते हैं और फिर बहुत ही अच्छी जॉब्स आपके लिए आपकी करियर अपॉर्चुनिटीज बन जाती है और फिर उसके बाद जब पांच साल हो जाते हैं तो आप सिटीजनशिप के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और परमानेंट रेजिडेंसी ये सब चीजें उसी वक्त मुमकिन है जब आप एक कंट्री में अपना पूरी वो मुद्दत पूरी करते हैं जो उसके लिए जरूरी है तो तीन से चार साल का अर्सा परमानेंट रेजिडेंसी के लिए बहुत काफ़ी होता है सिटीजनशिप चाहिए तो आप मजीद पांच साल करते हैं उसके बाद आप सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करते हैं आपको जर्मन पासपोर्ट मिल सकता है इन तमाम बातों के पीछे जो चीजें काम कर रही हैं वो ये हैं कि आपका जो आपका जो सी है वो कैसा बना हुआ है जी हाँ फिर से याद दिला दें कि वो बिल्कुल यूरोपियन फॉर्मेट में होना चाहिए आपकी जो तमाम सर्टिफिकेट्स हैं अकेडमिक आपकी जो क्वालिफिकेशन हैं वो ऑथेंटिक होनी चाहिए उसमें कोई भी फेक डॉक्यूमेंट ना हो और ये कि कवर लेटर बहुत ही अच्छे तरीके से बड़े मैनेज इस तरह से मैनेज की जाए कि कोई भी चीज जो है वो रुकावट ना बने इसके लिए हम आपसे कहते हैं कि आपको हमारी एडवाइस की जहां भी जरूरत है वहाँ मौजूद हैं जैसे भी हमारी जो अकोमोडेशन के लिए जॉब तलाश करने के लिए जॉब सर्चिंग जो हमारी फ्री जो सर्विसेज काम कर रही हैं आप उससे फायदा उठा रहे हैं और मजीद उठा सकते हैं हर प्रोफेशन के लिए हमारी ये सर्विस हर वक्त आपके साथ हैं इसके अलावा मजीद कोई सवाल इस वीडियो के हवाले से या किसी भी बात के हवाले से या किसी जैसे जिसने पॉइंट्स मैंने आपको बताया अगर कोई पॉइंट आपके जहन में है कोई सवाल आपके जहन में तो वो जरूर हमसे कीजिए हम, हम आपकी रहनमाय के लिए हर वक्त मौजूद हैं आप हमसे किसी भी प्लेटफॉर्म पर रबा कर सकते हैं ई के थ्रू भी इस चैनल के थ्रू भी और आप हमसे जो भी रहनमाय हासिल करना चाहते हैं वो हम आपको बिल्कुल आसानी से प्रोवाइड करते हैं तो हम मौजूद हैं आपके हर सवाल हर प्रॉब्लम के सोल्यूशन के लिए आप किसी वक्त भी कहीं भी किसी भी प्लेटफॉर्म पर हमसे रहा कर सकते हैं तो रखिए अपना अपने सब प्यारों का बहुत सारा ख्याल मिलते हैं फिर आपसे किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ